सो आज हम फिर से आ गए सरोजनी नगर मार्केट और आज ऑड इवन सब कुछ बंद हो चुका है, सारी मार्केट्स ओपन है। तो आज मैं आपको बेस्ट टू बेस्ट मार्केट दिखाऊंगी और जो जो सब कुछ खुल चुका है ना मैं आपको प्रॉपर गाइड करूंगी। सो लेट्स गो। सो गाइस, जिन लोगों को नहीं पता है कि सरोजनी नगर कैसे आए, उनके लिए मैं बता दूं कि आपको सरोजनी नगर मेट्रो स्टेशन आना है। आप दिल्ली के किसी भी कोने में रहते हैं, आप बाई मेट्रो सरोजनी नगर मेट्रो स्टेशन आ सकते हैं। जैसे ही आप गेट से एग्ज़िट करेंगे आपको ये बोर्ड दिख जाएगा सरोजनी मार्केट का, तो आपको बस यहीं से एंट्री करनी है एंड मार्केट यहाँ से स्टार्ट है। सो गाइस, जिनको नहीं पता है, मैं हर वीक अपडेट देती हूँ सरोजनी नगर मार्केट की। सो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं न्यू अपडेट्स के लिए। जिन लोगों ने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। एंड सो या गाइस, आगे बढ़ते हैं वीडियो में। जैसे ही आप सरोजनी नगर मार्केट में एंटर होंगे ना, आपको इस टाइप के स्टॉल्स अब दिखना स्टार्ट हो जाएंगे, क्योंकि मार्केट ओपन हो चुकी है प्रॉपर। बस स्टॉल्स लगने अभी थोड़े थोड़े स्टार्ट्स हो रहे हैं, क्योंकि ऑड और इवन बंद हो चुका है और सैटरडे संडे भी अब दिल्ली ओपन होगी। तो ये आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। लाइक आप देख रहे हो सारे शॉप्स ओपन हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों की फेवरेट शॉप का रिव्यू करना चाहती हूँ। लाइक ये वाली शॉप आप सबकी फेवरेट है। मैं शॉप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी एंड आगे स्क्रीन पे भी आपको शॉप नंबर दिख जाएगी। तो यहाँ पे ना आपको इस टाइप की आपको ये पूरा सेट मिल जाएगा 1000 रुपीज़ में। इसमें लेवेंडर कलर है, ब्लैक है, ब्लू है, रेड है एंड ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। एंड अगर आप सरोजनी नगर नहीं आ सकते तो ये भैया ऑनलाइन भी डिलीवर कर देते हैं। अगर आपको नंबर चाहिए होगा इस शॉप की तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं या यूट्यूब पे आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपको इन भैया का नंबर दे दूँगी एंड आप ऑर्डर कर सकते हैं एंड आपको डिलीवर मिल जाएगा ईजीली। एंड गाइस, क्वालिटी बहुत अच्छी होती है। लाइक मैंने खुद देखा है, क्वालिटी में कोई डाउट नहीं है, बहुत अच्छी क्वालिटी मिलेगी आपको। एंड यस गाइस, उसी के बिल्कुल थोड़ा आगे जाएंगे ना आपको तो ये वाली शॉप मिल जाएगी। यहाँ पे भी काफ़ी अच्छे अच्छे ट्रेंडी टॉप्स मिल जाएंगे आपको। लाइक इंस्टाग्राम पे जो ट्रेंड कर रहे होते हैं, आपको इस टाइप का क्रॉप टॉप मिल जाएगा, बहुत ही प्यारे लग रहे थे ये। एंड इस टाइप के सर्टन मटेरियल टाइप आपको टॉप मिल जाएगा डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में। एंड ये वेरो मोदा का था। लाइक वेरो मोदा बहुत एक्सपेंसिव ब्रांड है एक, तो इस टाइप के आपको टॉप्स मिल जाएंगे इस वाले शॉप पे। इस शॉप नंबर भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, अदरवाइज़ आप पूछ लेना। सो इस टाइप के आपको टॉप्स मिल जाएंगे। एंड ग्रेफिटी लेन अभी भी खाली है। लाइक अब 2-4 दिन में अपडेट मैं आपको दोबारा दूंगी नेक्स्ट वीक, तो आप प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले जब तक के लिए। एंड आप ग्रेफिटी लेन से जैसे ही आगे जाएंगे तो आपको इस टाइप का लाइक आपको मिनी वॉलेट्स वगैरह मिल जाएगा, स्लिंग बैग्स मिल जाएगा इस टाइप के। लाइक इनका रेट होता है 250 रुपीज़, 200 में आपको इस टाइप के अच्छी क्वालिटी होती है इनका। लाइक यही स्लिंग बैग्स आप शॉप से लेंगे तो आपको कॉस्टली मिलेगा, तो आप यहाँ से भी ट्राई कर सकते हैं। ये भैया हमेशा यहीं पे अपना स्टॉल लगाते हैं। एंड गाइस, आगे इस वाली शॉप की बात करें तो यहाँ पे लॉन्ग कोट्स वगैरह आपको मिल जाएंगे। कोट्स वगैरह बहुत ही कम प्राइस में इस टाइप पे मिल रहे हैं, क्योंकि विंटर्स ख़त्म होने वाले हैं, अब समर्स आने वाला है, तो ये अपना स्टॉक अपने पास नहीं रखते, इसीलिए कम प्राइस में निकाल रहे हैं। तो ये बेस्ट टाइम है अगर आपको विंटर्स के लिए शॉपिंग करना है तो बहुत ही कम प्राइस में आपको सरोजनी में अभी सब कुछ मिल जाएगा। लाइक क्रॉप टॉप वगैरह मिल जाएगी इस शॉप पे, स्वेटर्स मिल जाएंगे, हुडी मिल जाएगी, लाइक जैकेट्स मिल जाएंगी एंड लॉन्ग कोट्स तो मिल ही रही हैं पूरे सरोजनी नगर में। इवन और तो बंद हो चुका है, बट अभी भी ना स्टॉल्स नहीं लग रहे, शॉप्स ओपन है, तो आप शॉप से ले सकते हो। मैं बस सारी शॉप्स कवर कर रही हूँ जो कि बहुत ट्रेंडी क्लोथ्स रखते हैं, तो आप पूरी वीडियो देखना। सो गाइज़, नेक्स्ट शॉप है 62 शॉप नंबर, जहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडी टॉप्स वगैरह मिल जाएंगे। एंड क्वालिटी मुझे सच बताऊँ तो बहुत अच्छी लगी, मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी, क्योंकि इस टाइप के टॉप्स वगैरह ना आपको H&M, ज़ारा वगैरह में ज़्यादा मिलते हैं एंड उनकी प्राइस होती है लाइक 699, 1299 इस टाइप की प्राइस रेंज होते हैं। बट यहाँ पे आपको 200 रुपीज़ का टॉप मिल रहा था, ये सारे जो भी मैं आपको दिखा रही थी, और ये थ्रिफ्ट मटेरियल नहीं था।
इस वीडियो में ना, आज की वीडियो में मैंने वो सारी शॉप ज़्यादा कवर करी है जहाँ पे थ्रिफ्ट मटेरियल ना हो एंड आपको न्यूली क्लोथ्स मिल जाए, लाइक टॉप्स वगैरह जो कि बिल्कुल भी डिफेक्टिव पीस नहीं होते। लाइक आप ये येलो वाला देखो कितना ज़्यादा स्टाइलिश लग रहा है एंड ये ऑफ शोल्डर टॉप है। इसमें आपको अलग अलग कलर्स मिल जाएंगे, लाइक ऑरेंज, पिंक, रेड, इस टाइप के आपको सारे कलर्स मिल जाएंगे। तो ये वाला शॉप मुझे बहुत ही अच्छा लगा। लाइक आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हो मेरे रिव्यू के अकॉर्डिंग। तो मुझे यहाँ की मतलब क्वालिटी वगैरह भी बहुत अच्छी लगी। सो मैं यहाँ से पक्का लेने वाली हूँ समर्स में टॉप्स वगैरह। तो आपको यहाँ पे हर टाइप के टॉप्स मिल जाएंगे जो भी आपके माइंड में होंगे। लाइक आपको इस टाइप का सर्टन मटेरियल सिल्क वाला भी मिल जाएगा एंड आपको कॉटन के भी मिल जाएंगे। हर टाइप के टॉप्स यहाँ पे अवेलेबल थे अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। तो बहुत अच्छी शॉप थी ये। सो गाइज़ आपने खुद ही सुन लिया, 100 रुपीज़ में आप इस वाली शॉप से कुछ भी ले सकते हैं। ये बिल्कुल आपको बिक्सी वाले लेन में ही आपको इस टाइप की सारी शॉप्स मिल जाएंगी। लाइक इस टाइप की आपको बहुत सारी शॉप्स मिल जाएंगी अभी सरोजनी नगर में। तो आप यहाँ पे 100 रुपीज़ में से कुछ भी ले सकते हैं, कुछ भी। लाइक आपको ये सारे टॉप्स और स्वेटर्स जो भी आपको दिख रहे हैं ये सारे 100 रुपीज़ के हैं। एंड आगे इस वाली शॉप में चले तो अगेन इस वाली शॉप में भी 100, 200, 250 रुपीज़ में सेल लगे हुए थे। ये वाली स्कर्ट्स भी अभी सरोजनी नगर में सिर्फ 100 रुपीज़ में मिल रहे थे। तो काफ़ी अच्छी डील चल रही है सरोजनी नगर में। आप सब अभी बहुत अच्छा टाइम है शॉपिंग करने के लिए। लाइक ऐसा भी है कि आप अभी विंटर्स के लिए अभी बहुत कम प्राइस चल रहा है तो आप अभी लेके रख सकते हो। नेक्स्ट विंटर जब आएगा तो आप उसे इजीली स्टाइल कर सकते हो। सो गाइज़ नेक्स्ट शॉप है ये वाली जहाँ पे मुझे ज़ारा और वेरोमोदा इन सब के कोट्स वगैरह मिले थे, लेदर जैकेट्स मिली। तो मैंने सोचा ये मैं आप लोगों के लिए शॉप कवर कर लूँ क्योंकि आप लोग लेदर जैकेट्स वगैरह के लिए पूछते हो एंड कोट्स वगैरह के लिए। तो आपको ये वाला कोट देखो, आप ये हर कलर में आपको इस वाली शॉप पे कोट्स मिल जाएंगे, लाइक येलो, ब्लू, पिंक, ऑरेंज। और ये फॉरएवर 21 का है। तो आप सबको पता है कि फॉरएवर कैसा ब्रांड है एंड कितना कॉस्टली ब्रांड है। तो आपको इस टाइप के कोट्स आपको सरोजनी में मिल जाएंगे। ऑफ कोर्स ये थ्रिफ्ट मटेरियल है क्योंकि इसीलिए इतने ज़्यादा कम प्राइस में मिल रहा है आपको। अदरवाइज़ ये अगर थ्रिफ्ट ना होता तो इतने कम प्राइस में क्यों ही मिलेगा। तो जो भी रियलिटी है मैं आप लोगों को वही बताती हूँ। तो इस टाइप के आपको कोट्स मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि ये पहनने लायक नहीं है, लाइक ये थोड़ा बहुत डिफेक्ट होता है तो आप इसे ड्राई क्लीन या वॉश करके पहन सकते हैं इजीली। सो आपको ये फॉरएवर 21 का ये ना ये रेड कलर है, थोड़ा सा यूनिक कलर है, इस टाइप के आपको मिल जाएंगे। वाइट मिल जाएंगे एंड ये फ्लोरल प्रिंट के भी आपको कोट्स मिल जाएंगे। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन मिल जाएगा आपको इस वाली शॉप पे। लाइक आप ऑफिस गोइंग गर्ल हो तो इस टाइप के आपको, या आप इस टाइप के कोट स्टाइल बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो। सो गाइज नेक्स्ट शॉप है शॉप नंबर 64। ये शॉप भी मुझे बहुत अच्छी लगी। लाइक इस बार मैं आपको सारे शॉप नंबर क्लियरली बता रही हूँ, दिखा भी रही हूँ। लाइक आपको ये ना लगे कि झूठ बोला है या कुछ भी XYZ कुछ भी, तो आपको मैं प्रॉपर दिखा रही हूँ कि ये शॉप नंबर है। सो आप यहाँ से इजीली बाय कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे आपको डंगरी मिल जाएगी, डेनिम जैकेट्स मिल जाएंगी, डेनिम शर्ट्स मिल जाएंगी, आपको जीन्स मिल जाएगा, A to Z आपको डेनिम से रिलेटेड आपको सब कुछ मिल जाएगा यहाँ पे अफोर्डेबल प्राइस रेंज। एंड गाइज आपको इस टाइप के पूरे सरोजनी नगर में कोट्स वगैरह मिल जाएंगे इस टाइम पे इजीली। सो गाइज़ नेक्स्ट ये वाली शॉप मैंने कवर करी है। लाइक ये वाली शॉप ना मेरी फेवरेट बन चुकी है क्योंकि यहाँ पे ना आपको जो भी ये ट्रेंडी जैकेट्स आजकल बहुत ट्रेंड में चल रहे हैं ये वाले, तो ये सारे जैकेट्स पूरे सरोजनी में आपको सिर्फ इस वाली शॉप पे मिलेगी स्पेशली। तो आप इस वाली शॉप पे आ सकते हो। ये बिल्कुल बिग सी वाले लेन में एंड में जाके है। आप
ये वाली शॉप चेकआउट कर सकते हो। मैं इसका शॉप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, अदरवाइज़ आप पूछ लेना मुझसे। सो गाइज़, यहाँ पे आपको डेनिम जैकेट्स भी मिल जाएंगी, जीन्स भी मिल जाएंगी एंड इस टाइप की जैकेट्स तो आपको मिल ही जाएंगी। जीन्स के कलेक्शन बहुत अच्छी होती है इस वाली शॉप पे, बट ये बहुत छोटा शॉप है, रश काफ़ी होता है, तो मैं प्रेफर करूँगी कि आप लोग मॉर्निंग के टाइम आए। सरोजनी नगर में सबसे इजी होता है मॉर्निंग के टाइम शॉपिंग करना। लाइक ये वाला शॉप आप स्पेस देख रहे हो कितना छोटा है एंड कोविड के कारण इतनी ज़्यादा लोगों को अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है, तो आपको ये बाहर से ही दिखाएंगे आपको जो भी पीस देखना है। बट सो गाइज, ऑर्डर इवन तो खुल चुके हैं, सारे शॉप्स खुले हुए, बट स्टॉल्स नहीं लग रहे अभी। स्टॉल्स जैसे ही लगना स्टार्ट होंगे तो मैं आपको अपडेट दे दूँगी। आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हो जिससे कि आपको अपडेट मिलता रहेगा। सो गाइज़, आगे ये वाली शॉप है जहाँ पे बहुत ही अच्छे फुटवेयर्स मिल रहे थे, तो ये मैंने कवर करा है आप लोगों के लिए। लाइक यहाँ पे विंटर्स एंड समर के दोनों के अकॉर्डिंग अभी स्लीपर्स लगे हुए थे, तो आप इजीली यहाँ से बाय कर सकते हो। ये सारे स्ट्रीट स्टाइल स्टोर जैसे ही स्लीपर्स थे, लाइक आप स्ट्रीट स्टाइल स्टोर से जो बाय कर सकते हो वहाँ से थोड़े हाई रेंज में वहाँ वही सेम क्वालिटी आप सरोजनी से भी बाय कर सकते हो। ये सारे स्लीपर्स आपको स्ट्रीट स्टाइल स्टोर्स में मिल जाएंगे एंड इस वाली शॉप्स पे स्पेशली आपको जुत्ती भी मिल जाएगी, लाइक पंजाबी जुत्ती बिल्कुल जूट वाली मिलेगी आपको। आई डोंट नो इसे क्या बोलते हैं, बट ये प्योर जुत्ती होती है। तो ये इनका प्राइस भैया ने आई थिंक मुझे 600 to 800 रुपीज़ बताया था, बट मुझे फुटवेयर्स एंड ये फ्लैट्स बहुत अच्छे लगे। लाइक 200 and 250 रुपीज़ मैक्सिमम प्राइस था इस वाली शॉप का। वाली शॉप ना आपको जिस साइड मॉल है ना उसके अपोजिट साइड में ही दिख जाएगी। एंड नेक्स्ट हम बात करें तो इस शॉप के ही बिल्कुल आगे इस टाइप के बैग्स मिल रहे थे। लाइक आपको ये वाले बैग 200-250 रुपीज़ में मिल रहे थे एंड साथ में आपको हेयर एक्सेसरीज़ मिल रही थी, जहाँ पे क्लचेज़, हेयर बैंड्स, रबर बैंड्स एक्सेट्रा जो भी हेयर एक्सेसरीज़ के आइटम्स थे, जो भी ट्रेंडी आइटम्स थे, सब कुछ मिल रहे थे। ये वाले क्रंचीज़ आपको 10-20 रुपीज़ में मिल रहे थे एंड आपको यहाँ पे मेकअप रिलेटेड भी स्टफ़ मिल रहा था, बट मेकअप रिलेटेड स्टफ़ में आपको हमेशा मना करती हूँ कि आप प्लीज़ सरोजनी से बाय ना करें, क्योंकि मैं रिस्क नहीं लेना चाहती अपने स्किन पे, क्योंकि ये ओरिजिनल नहीं होता बिल्कुल भी। एंड आपको यहाँ पे इस टाइप के चेन्स भी मिल जाएंगे, मास्क चेन मिल जाएगा आपको सरोजनी में। इस टाइप के ट्रेंडी बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है इस मास्क चेन का। एंड आप जैसे ही थोड़ा आगे जाओगे, ये मैं आपको बता रही हूँ बिल्कुल मॉल, जहाँ पे वो मॉल है ना उसके बिल्कुल अपोजिट वाली ये शॉप्स हैं बिल्कुल। तो आप इस वाली शॉप के आगे इस टाइप का आपको स्लीपर्स मिल जाएंगे एंड आपको हेयर एक्सेसरीज़ के जो भी ये आइटम्स होते हैं ना, जो इंस्टाग्राम पे बहुत कॉस्टली मिलते हैं, वो सारे आइटम्स आपको यहाँ पे कम प्राइस में मिल जाएंगे। हेयर क्लिप्स वगैरह, ये आजकल बहुत क्यूट से हेयर क्लिप्स बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हैं ये सारे, तो आपको ऐसे हेयर क्लिप्स मिल जाएंगे। एंड गाइस, कुछ टाइम बाद आपको सरोजनी नगर में इजीली स्टॉल्स वगैरह भी दिखना स्टार्ट हो जाएंगे। एंड ये वाला एक मुझे शॉप दिखा था जहाँ पे 60% ऑफ था, तो आपको इंडियन वेयर भी सरोजनी नगर में अब ऑफ मिल रहा है, तो ये वाली शॉप थी, आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। एंड यस, ये हम आ गए हैं अब थोड़ा गेट नंबर 3 की तरफ, तो वहाँ पे इस टाइप के स्टॉल्स लगते हैं लाइक 150 रुपीज़ में स्वेटर्स। तो ये तो मैं आपको हर वीडियो में दिखाती हूँ, लाइक इस टाइप के 150 रुपीज़ में। एंड यस, ये वाली शॉप जो कि बहुत ज़्यादा सबको पसंद आती है, तो ये वाला शॉप है जहाँ पे आपको ट्रेंडी इस टाइप के नेक पीसेस मिल जाते हैं, लाइक चेन्स मिल जाती है, ज्वेलरी मिल जाती है, इयरिंग्स मिल जाती है, सारे ट्रेंडी ज्वेलरीज आपको इस वाली शॉप में मिल जाएगी इजीली। ये वाली शॉप आपको गेट नंबर 3 से आप जैसे ही सीधा आएंगे वहाँ पे मिलेगी। एंड आपको इस टाइप की आंटी और लड़कियां इस टाइप की ज्वेलरीज सरोजनी नगर में लेके अपना स्टॉल्स लगाती हैं एंड आपको इस टाइप की ज्वेलरीज पूरे सरोजनी नगर में इजीली मिल जाएगी। जंग ज्वेलरीज आपको बड़े बड़े झुमके, एंड मैं प्रेफर करती हूँ कि आप शॉप से ना लेके इनकी हेल्प करें और इनसे ले ज्वेलरी। एंड जैसे आप मेट्रो से एंट्री करते हैं ना, ये वो वाली लेन है जहाँ पे आपको इंडियर वेयर मिल जाएगा एंड इस टाइप के 100 रुपीज़ के स्वेटर्स मिल जाएंगी, 200 रुपीज़ का जीन्स मिल जाएगा
एंड यस गाइज, आप लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे कि बच्चों का कलेक्शन नहीं होता क्या सरोजनी में, तो इस बार मैंने बच्चों के कपड़े भी कुछ कवर किए हैं, क्योंकि मैं हर बार भूल जाती थी बच्चों के कवर करना। तो ये आप जैसे ही मेट्रो का वो जो बोर्ड है ना उसके सीधे आएंगे ना, बिल्कुल सीधा, तो आपको एंड में इस टाइप का स्टॉल मिल जाएगा आपको बच्चों का कलेक्शन। तो ये स्टॉल है, इसका कोई शॉप नंबर नहीं है, तो आप देख रहे हो इस वाले ये ग्रेफिटी लेन के बिल्कुल सामने भैया लगाते हैं। सो या गाइज, दैट्स ऑल फॉर टुडेज़ वीडियो। Till then, take care. Bye bye. Love you all. Mwah.